एयरप्लेन मोड पे हेलो। बैठ। हाँ ओके, लेट पीपल ज्वाइन इन। वो सिग्नल इश्यूज की वजह से आई थिंक बिकॉज ऑफ सिग्नल इश्यूज देयर इज अ पावर ट्रिपिंग हैपनिंग मेरे साथ। ओके आई एम सॉरी। उसमें बिकॉज ऑफ पार इश्यूज दिस इज हैपनिंग टाइम एंड अगेन। आई एम सो सॉरी अबाउट इट। नॉट इन माई हैंड्स बट आई थिंक आई डोंट नो वेदर दैट फेसबुक लाइव वुड बी सेव्ड और नॉट बट एनी वेज नेवरदिलेस लेट मी फाइंड हिम बैक अगैन। सुप्रिया देश पांडे जी। ओके लेट हिम ज्वाइन। थैंक यू सो मच रुचि जी आपने समझाया। थैंक यू सो मच। देर इज लॉट ऑफ पावर ट्रिपिंग हैपनिंग। ओके मीनवाइल जब तक वो हमें ज्वाइन करते हैं एनीबडी एल्स जिनको लाइव आना है। सो ओके लेट मी ब्रिंग जब तक वो ज्वाइन कर रहे हैं सो लेट मी डिस्कस दिस केस फर्स्ट। एंड थैंक यू सो मच प्रिया जी फॉर अंडरस्टैंडिंग। ओके Finally, फाइनली फाइनली फाइनली। नमस्कार finally. चित्रा जी Hello, कैसे हैं। doctor. Namaste. I'm well. How are you? आई एम गुड आई एम गुड। आई एम सॉरी देयर लॉट ऑफ इंटरनेट ग्लिचेस व्हिच आर हैपनिंग एंड That's okay. बिकॉज़ ऑफ दिस। यस यस यस। I'm so glad I सो मेरे made साथ it. है। ओके सो मेरे साथ है चित्रा जी ऑन फेसबुक लाइव एंड वी आर डिस्कसिंग अ केस ऑफ अ मदर हु इज मिसेस चंद्रा शर्मा। एंड थैंक यू सो मच फर्स्ट ऑफ ऑल of coming and taking this courage of coming on Facebook Live today on World Cancer Day, where people actually don't want to come and discuss their story. They don't want to come and tell people कि भाई हम कैंसर से बाहर निकले हैं, हमने इस तरीके से ये अप्रोच अपनाई थी। दिस वॉज द माइंड सेट विच आई वॉज हैविंग, दिस वॉज द विल पावर आई वॉज हैविंग, दिस वॉज द सपोर्ट सिस्टम ऑफ माई फैमिली विच आई वॉज हैविंग। और लोग उसको खुलकर सामने नहीं लाते, लोग उसको खुलकर सामने नहीं लाते। और आप जैसे लोग जो ये करेज लेते हैं, आप जैसे लोग जो सामने आते हैं, एंड आई हैव बिग रिस्पेक्ट फॉर ईच वन ऑफ यू हु कम फॉरवर्ड एंड डिस्कस एंड यू नो शेयर देयर स्टोरी, बिकॉज आप लोगों की स्टोरीज ही बाकी लोगों को इंस्पायर करती है। सो चित्रा जी प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ टू ऑल द व्यूअर्स। I'm Chitra Sharma, daughter of Chandra Sharma, who was having a right ovary cancer. To be honest, it wasn't detected very rightfully, but the first thing I was told was be prepared to lose your mom. She's on the third stage, and you just have few months, maximum 5 to 6 months with her. It broke me completely. I lost my world. She's all that I have, and just didn't know what to do. Of course, surgery was the first thing to do, which everybody, the whole world would say that, go for surgery, go for surgery. But it is only when I came to you and you told me actually surgery is not the first step for it. And had we come a little earlier, we could have escaped that as well. So my mom had to go through the surgery somehow because everybody was advising the same. And but after that, she was very adamant that no chemo. My entire family was very adamant, no chemo. And I was praying to God continuously, what should I do to save my mom? Because that crazy conventional doctors put it in your head, you know, okay, bas ab kuch hi samay, as if they are God. And I would just keep praying to God. And then one day I was just in a cab. So I don't stay in India. I was abroad. I came all the way for my mom here. So I was traveling in a cab and I'm like, God, show me a way. And then suddenly this radio says, Krishna Healing, like Krishna Cancer Healing Center. And I'm like, hello? And then I quickly went online, I checked, and I'm like, oh my God, this is not chemo. Okay, this is it, this is it, this is what I want. And that's it. There was never a second thought, no more opinions. I never spoke to even one single bird on this planet. I was straight away in your clinic, sitting there in front of you and asking you for help. Like, and I still remember you asked my mom, are you sure you want to do this? And she's like, anything but chemo. I'll do everything you ask me to. And then that's it. That's where the journey started. And she's absolutely all right. Two PET scan done. Everything is okay. Everything is so beautiful. And I say that you guys are angels operating on planet Earth for people to actually start living their life again. People say cancer is the end. No, it's actually just a restart of your life. Just restart it again. You know, ab tak jo ho gaya, bhul jaiye.
आगे बढ़िए, देयर इज मोर टू इट, सो दैट्स व्हाट यू गाइस डू, यू लाइक एंजल्स ऑपरेटिंग ऑन अर्थ फॉर मी, दैट्स व्हाट यू No, आर. thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. So whenever somebody says, I'm an angel, I'm this, I You just say are. thank you, thank you, thank you 3 times. And it just enhances all the blessings, whatever you give, because it through these blessings only, I feel that we are able to do it so well. But I personally feel it is not just us, it is the support system. It is you who stand tall with all these patients, with your family members, with your mother, your father, your son, your daughter. And it is that support system which any patient wants. And trust me, I've seen Chitraji, you were always standing tall by your mother's side. You were very confident. You had this conviction ki nahi, chahe kuch ho jaye, mujhe chemo nahi karani. I still remember when we had the consultation first time, and I was asking, do you actually want to get her operated? And you said, no. Come what may, no. And you said, I asked you, are you sure that you don't want to get chemotherapy done? And you said, absolutely not. Absolutely No. not. Why? Because people who go for chemotherapy actually do it out of fear. वो केवल अपने डर के लिए कराते हैं, उनको ये बोला जाता है कि अब कैंसर हो गया तो अब आपको कीमो ही करनी है, जबकि ऐसा नहीं होता. एंड उसके बावजूद भी पीपल लाइक यू आर गुड एग्जाम्पल्स, ग्रेट एग्जाम्पल्स टू लेट एवरीबडी नो कि यस, कैंसर इज ट्रीटेड, कैंसर कैन बी क्योर्ड ओनली विद स्ट्रॉन्ग विल पावर, डिटर्मिनेशन टू फाइट एंड करेक्ट ट्रीटमेंट. एंड ऑब्वियसली द That's true. सपोर्ट सिस्टम लाइक यू हु इज देयर स्टैंडिंग टॉल बाय योर मदर साइड एंड making this big, big, big decision of not to undergo chemotherapy. So I would say all credit goes to you. Pranita ji is saying all credit goes to Cancer Healer. No, absolutely not. It It is does, it does. She's right. you. It is the support system. We are just the medium. We are just the medium. हम लोग केवल एक माध्यम है. So Chitra ji, how was this journey? Because होता क्या है? There are family members. There are people who put a lot of pressure of getting the chemo done. I know you being strongly a strong-willed woman, and I know you are very clear कि जो करना है ये करना है, जो नहीं करना वो ये नहीं करना है. So it was easy for you, but it was not easy for a gentle lady like Chandra ji, because I know her, I've met her so many times, and I know she's so gentle, she's always smiling. So Chandra ji के बारे में, those who are with me, I would like to tell you, she is one of those cutest ladies I've seen who I've met. So she's how old is she? 60? 68. 68. Okay. So 68-year-old lady, a homemaker, who would sit in front of you and she would ask nothing but just smile. Would ask nothing but just say ki अच्छा ठीक है, नहीं कराते, अच्छा ठीक है, नहीं आप बताइए डॉक्टर साहब. हाँ, मैं उनको पूछता था कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, एंड यू यूज्ड टू आस्क कर कि क्या प्रॉब्लम आ रही है. वो कहते थे बस दर्द हो रहा है, या ये हो रहा है, या फिर वीकनेस लग रही है, या फिर भूख कम लग रही है. एंड इट वाज नॉट इजी फॉर हर, जहां पर फैमिली का इतना ज्यादा प्रेशर आता है कि आप कीमो करा लो, या आप ऑपरेशन करा लो, या फिर आप कोई भी और इलाज करा लो. सो हाउ डिड यू डील अप विद इट? क्या क्या प्रेशर आया, किस तरीके से आपने डील किया? सबसे पहले जो मैं एक्चुअली, क्योंकि सब लोग सुन रहे हैं डॉक्टर साहब, तो मैं एक मैसेज जरूर दूंगी कि प्लीज स्टॉप लिसनिंग टू द कन्वेंशनल डॉक्टर्स. दिस इज अ बिलीफ सिस्टम दैट इज रनिंग ऑल अक्रॉस द यूनिवर्स. कैंसर है, सबसे पहले कीमो, दूसरा जस्ट गेट रेडी टू से गुड बाय. दिस इज टोटली टोटली नॉनसेंसिकल एंड इट डज नॉट मेक सेंस. कैंसर इज नॉट द एंड, देर आर ऑलवेज वेज एंड यू कैन लिव. गॉड प्लीज, यू कैन लिव. You know why? Because God is the one who gives you life, not these conventional doctors. And I have seen it abroad. I have seen it in India. Cancer, chemo, get ready. I mean, there is more to it. There is more life to it. If God is giving you a challenge, there is a solution to it. It's not the end. You know, I mean, how can you just lose your loved one just because a doctor says that? He's not God. And there are other doctors like you who actually work for God and say, you know what? There is life. There is life beyond this. जाइए सांस लीजिए. And thanks so much to you, your team. You dedicatedly work towards this. Just not that, you also take care of your patients. For me, it was a huge challenge because when I came from abroad, everybody told me, get ready. This is chemo. This is serious. This is a very aggressive kind of cancer. बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना. And I'm like, I'm not letting her go. I'm going to go up and fight with God. I am not letting her go. And everybody was like, chemo नहीं करा रहे. मुश्किल है. आई मीन
And my mom was like crying, nahin crying, crying, nahin crying. So a lot of time went into tears, a lot of time went into pain, a lot of time went into sleepless nights. My mom, I was just waiting for her to go to sleep so that I can sit in my room and cry. I mean, do what? Do what, God? Because everybody was like, chemo nahin karaoge to bada mushkil hai. And then some people were like, chemo mat karana, then it's a problem. In between the lines, where do you find the root? And that is when I say, I'm a strong believer of God. So I will always say that you go up, ask him, you just say, God help me. And he sends you people. He sends you his people working. And that's exactly what happened with me. With me, miracle happened. Miracle name, Dr. Krishna. I will say this till the end of my life. That is the whole truth. For me, the miracle happened. The miracle is Dr. Krishna. I don't care about the doctors. Conventional doctors, if I was abroad, I would have sued them. Take my words right now. I will sue them because they would torture you inside out. Psychologically, itna dar bitha dete hain aapke man mein ki aap pehle hi ready hona shuru ho jate ho ki bas ab hum ja rahe hain. अब हम जा रहे हैं. जैसे अभी आए थे जो हमसे एमपी से जो बात कर रहे थे, उनको जैसे डॉक्टर ने बोला अब आप बस थोड़ा टाइम अपने घर वालों के साथ स्पेंड करो. क्या है ये? व्हाई दिस थॉट? आई मीन, ये क्यों नहीं बोला कि जाओ ढूंढो और भी रास्ते होंगे, गो फाइंड, देयर इज वे टू लाइफ. नहीं नहीं, लाइफ नहीं है, हम भगवान है, हमने बता दिया, तैयार हो जाओ. नॉनसेंस. नो, प्लीज ट्रस्ट योर डॉक्टर, अ डॉक्टर हु इज नॉट अ कन्वेंशनल डॉक्टर. So I did not go to, after going to the doctors, I was done. I did not go to any other person. I just went to Dr. Krishna. There was this deep faith, a deep connect, and that's how it worked. So you need to keep faith in the doctor who's fighting the world to get this thing out of your life. Trust him more than the other nonsensical group consciousness running across the world. That's all I'll say. It was you, your confidence, your hard work, Dr. Saab. I remember I came to you, I was scared, and you were like, trust me. And those words were like magical. And I said, I trust you, we are going ahead. And today I enjoy with my mom. I trouble her so much. It's fun. My mom is to be troubled by kids always. Troubled in that sense, not troubling her. Like, okay, I have a question for you, and I want you to answer this because Pinky Ghosh has been asking me all the time. I want to come on Facebook Live. So she has asked, sir, I want to talk to you. Suffering from breast cancer, but now metastatic. Day by day, it's increased. My chemotherapy is going on. I'm sorry, it's white here. Now I'm the patient of Cancer Healer from Calcutta. Is it curable? So the reason I've taken up this question is, what happens is, anybody who starts up the treatment, initially in the first month itself, I think this happens with all my teammates. Jitne doctors hai across 14 centers, हर किसी के पास पेशेंट आकर ये पूछते हैं, डॉक्टर साहब ठीक तो हो जाएगा, यू नो. एंड एज डॉक्टर्स वी डोंट वांट टू गिव टॉल फॉल्स क्लेम्स और टॉल क्लेम्स, और वी ऑलवेज अंडर प्रॉमिस एंड ओवर डिलीवर. द मोट ऑफ कैंसर हीलर इज वी केयर फॉर आवर पेशेंट्स, कम व्हाट मे, वी विल ऑलवेज स्टैंड टॉल. ओके, बट वी आई हैव स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस गिवन टू माय टीममेट्स दैट ऑलवेज अंडर प्रॉमिस एंड ओवर डिलीवर. गिव इट 10 इट्स 100 इट्स रिस्पांस टू द पेशेंट एंड स्टैंड विद देम ऑल द टाइम. बट कई सारे पेशेंट्स हैं जो ये कहते हैं, इज इट क्योरेबल, ठीक तो होगा ना, क्या होगा आगे. वी हैव जस्ट स्टार्टेड, द जर्नी इज जस्ट स्टार्टेड. सो ऑन द फर्स्ट ओवर ऑफ द मैच दे वांट टू थिंक अबाउट विनिंग द मैच. सो व्हाट आंसर वुड यू गिव इट टू देम? बिकॉज़ फर्स्ट इज पेशेंट्स, यू मस्ट हैव बीन गॉन थ्रू दिस फेज एज वेल. आई डिड, आई डिड, आई डिड. कि पहले ओवर में आप मैच जीतने की सोच रहे होंगे कि कब मैं मैच जीतूंगी, राइट? एंड थैंकफुली शी इज दैट्स ट्रू. सो हाउ डू यू डील विद दिस? द First 3 months, I was also very scared, even though I did tell you that I am scared, and you would always tell me, relax, it'll be okay. But because itna kuch dimag mein doctors dal dete hain aapke, bahut kam doctors ye kehte hain ki sab theek ho jayega. Like aap keh rahe hain ki main kabhi bhi, you know, bahut badi statement nahi dena chahta, main deliver karna chahta hoon. But jo conventional doctor hai, wo bahut badi statement de deta hai without any delivery, to be honest. So for me, the first 3 months were a little scary. Every time my mom will say it's paining, it'll take a part of my soul away from me. I'm like, is everything going to be okay? Is everything? And then we were also in the group, so I would keep messaging, and then you would reply. That was the biggest honor that a doctor like you, so busy bee is what I call you, so being so busy, you would reply on the message in the chat and say, things are going to be okay, this is all right, give her this medicine, look after. Who does that? Only a God's angel would do it. Trust me, this world is filled with people only sitting there and making money.
But you were the person who'd stand for your patients and say, you know what, I'm here. So yes, for the lady who's asking, it is a little scary. Please do not worry. Keep some patience. 3 months it takes for the medicines to come into action. Another 3 months probably to get the results out. And some more months maybe just to get everything started, like, you know, in flow. It depends on the stage that you're at. So please keep faith in your doctor. Keep a lot of faith in the medicines, because there will always be people who will tell you, kuch nahi hone wala. But you know, when you stand strong and say hoga, wahi medicines aapke favor mein kaam karna shuru ho jati hain. Fear is good, but that fear should be utilized at a place where it can give you good results. Kabhi kabhar kehte hain ki dar ke aage jab jeet hai na, wo jeet isliye hai kyunki dar mein bhi ek vishwas hai ki hame jeetna hai. So don't let that go. Just don't let that go. Stand there and say, main jeetungi, main jiyungi, main nahi marri. And you see, life will come back to you. Keep faith in your doctor. This person sitting here looks very simple, very sweet. He's a very powerful person. Take my words on it. His medicines work miracles. He works day and night for you. He works really hard. Keep the faith. Keep going. Trust me, you'll be all right. And we are all here praying for you. And he's there praying for you. So don't worry. Prayers work. Prayers work stronger than anything else in this world. Yes. All my patients who have been taking from us, they are always in my prayers. And whenever I do puja every yes. day. And I know that. Or jitne patient dekho, main kabhi, I never ask for money, I never ask for fame, I never ask for freedom of time, I never ask for anything, I just ask for. So, you know, I'll share a secret here. So, for me, for my mantra is so my life goes with a GPS system. So, GPS is, you know, that GPS takes you, the global position system. So, I always tell my kids, you know, the three things has to be a GPS. So, which is JPF, joy, peace, and freedom. Treating patients gives me joy, you know, getting the blessings from them gives me peace. And freedom is that I can do whatever I want to with my skill set of finding the best of medicines for my patients. And somehow I'm very, very passionate in treating cancer. Mujhe bahut acha lagta hai jab aap jaise log theek hote hain. Trust me, I know that you would be very, very happy. I can't match your joy, but I feel that joy because, you know, I don't know, somehow I feel that, you know, in your joys, I share those joys. In your family being saved or your mother being saved, I think I've saved a family. Because when, jab koi ek patient marta hai na cancer ka, wo cancer patient nahi marta, uska pura parivar mar jata hai. Why? Because mothers are said to be the pillar of the family. Fathers is said to be the main earning source of the family. Kids, obviously, kids are your life. So imagine, agar koi cancer patient haarta hai, जब कीमो से या किसी भी ट्रीटमेंट से नहीं ठीक हो पाता, यू लूज दैट एंटायर फैमिली. सो व्हेनेवर वी इन कैंसर हील सेंटर सेव अ पेशेंट, वी से दैट वी ऑलवेज सेव्ड अ फैमिली. सो दैट हैज गिवन अस इमेंस इमेंस यू नो ह्यूमिलिटी, एंड वी हैव ऑलवेज फेल्ट इट लाइक कि आज अगर चित्रा जी सामने आए एंड शी इज सेइंग दैट यू नो कि एस एस चंद्र शर्मा जी ठीक हुए हैं, सो आई पर्सनली फील कि वी वर एबल टू सेव अ शर्मा फैमिली. एंड it is all because your efforts, your conviction, your faith, your trust and your hopes in us and in God, obviously Almighty, because agar shayad usne umar nahi di hoti hum bhi kuch nahi kar pate. So thank you so much, thank you so much Chitraji, and thank you so much for taking the courage and speaking. So you are always authentic. I have always said that you are always authentic. You are always always set your heart out. You don't care about the world. आप जो बोला होता है सर, मैं उसको सीव कर देती हूँ, मैं इसको सीव कर देती हूँ, कुछ नहीं करना है. अगर वो यूएस में होता मैं उसको सू कर देती, सर मैं टॉट लगा देती, ये लगा देती हूँ. मैं हमेशा कहता था नहीं नहीं शांत शांत शांत. So yeah, that's true. झूठ बोला कि ये ठीक हो जाएगा कीमो से, और ये बोला. You've always been authentic self and very bold. So that's the best part about you. So thank you so much. Thank you. Of coming to coming live today and speaking to all our patients. Thank you. Thank you. Keep on doing the good work, Doc sir. Just don't stop. Thank you. Take care. God bless. Take care. Okay. You can leave this then. Yeah, I'll do that. Yeah. Okay. So. So those who feel. कि कैंसर किस तरीके से ठीक होता है, दिस इज अ परफेक्ट एग्जांपल ऑफ दैट फेथ, ट्रस्ट एंड होप व्हिच शी कैरीड ऑन एंड फेल्ट कि यू नो
like a true sense warrior, and you must have felt that, you must have experienced it, how bold she is, how strongly she feels ki agar cancer theek hona hai to kis tarike se theek hona hai. So let me bring on somebody else also who is very interesting, and I'm sorry this Facebook live obviously glitches hone ke baad this would be extended a little more, but agar main in sub celebrities ko samne nahi launga to aap log kaise janoge ki cancer theek ho sakta hai. Meanwhile ke liye Kamsali Bhaskarachari ji, my mother suffering from esophageal cancer, recently started medicine from Bangalore Center. All the best, Kamsali ji. Have that strong faith, have that strong willpower, and have that trust in the treatment where you would be able to see the results. So all the best, and in case of anything, don't shy away in speaking to me in person. So thank you so much. Thank you so much. And Nandu Nagri ji, I'm trying to add you here. Okay, Pinky ji, I think you must have got your reply now, so I'm denying it here. Okay, who else? Shelly Asthana ji, Dheeraj Kumar ji. Please accept the invites, I've added you here. Okay. Bharti Dikshit ji, I'm trying to add you, but I'm not able to. So please send me an invite. Okay, Bharti Dikshit ji, I have a 16 centimeter large tumor in my pancreas, and after taking treatment from CHC New Friends Colony in Delhi, it remains 4 centimeter, largely only in treatment of 4 months. So this is a treatment of Sanjay Dikshit ji, if I am correct, jinka pancreas mein tumor tha, aur inka treatment chal raha hai. So ek patients hain jo treatment le chuke hain, aur ek hain jo jinka treatment chal raha hai. And she has just clearly written, I think it is about her. I have a 16 centimeter large tumor in the pancreas, 16 centimeter large tumor. And after treatment from Cancer Healer Center, New Friends Colony, in just 4 months, it has been reduced to 4 centimeters. So live example, I'm trying to get her live as well. Meanwhile, ke liye, Nandu Nagri ji, I'm not able to, okay, I'm not able to get you here. Okay, who else? Supriya Deshpande ji, I'm not able to find you back again. Okay. Pinky ji, whatever questions you have, you can connect with my team. My personal assistant to Bhasa would get in touch with you. Jo bhi questions hain, aap ek bar unse discuss karke aap mere saath baat kar lena. Okay. Who else? Okay. I've tried to add you, Rashmi ji, but I'm not able to see your name out here, but still I've added you. Okay, let's see. Harish Chandra ji, want to talk with some patient not attendant? If you can't believe these attendants, I'm sorry. Okay, anyways. जरूरी नहीं है, अगर अटेंडेंट भी बात कर रहे हैं तो अटेंडेंट झूठ नहीं बोल रहे होंगे. ओके, ये चीज होती है. सो आई वांट टू आल्सो शेयर दिस. अगर अभी भी आपका फेथ इंक्रीज नहीं हुआ हरीश जी, सो आई एम वेरी सॉरी, मैं हनुमान जी की तरह छाती चीर कर नहीं दिखा सकता कि कैसे हमारे यहाँ कैंसर ठीक होता है. आई थिंक देन इफ यू हैव फेथ विद दोज ट्रीटमेंट्स, कन्वेंशनल ट्रीटमेंट्स, प्लीज स्पीक टू देम. Please get in touch with them, because if you are very happy to see those big names, those big celebrities talking about chemotherapy, please believe in that and take it. But wo aapko 5 dikhenge ya main aapko 500 dikhaunga. Okay, that's how it is. So you know, faith comes from your internal conviction. Faith comes from your hope that yes, you can be treated without any chemotherapy or your conventional treatment. I'll be very blunt with you in saying this. आप लोग ट्रीटमेंट केवल अपने डर के लिए कराते हो. आपको कुछ नहीं पता होता, कुछ नहीं पता होता. आपको ये नहीं पता होता कि इसके लिए क्या इलाज कराना है. आपको गूगल करते हो, गूगल बाबा से पूछते हो कि कैसे, किस तरीके से ठीक होगा. वहां पर फार्मा कंपनीज करोड़ों रुपए खर्च कर वहां पर पब्लिसिटी करी होती है, एंड दे वुड हैव फिल्ड द एंटायर इंटरनेट विद द फीडबैक ऑफ कीमोथेरेपी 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 कीमोथेरेपी. And that's where you only go for chemotherapy. All the big hospitals are being taken care by
pharma companies. So that's where it is. Okay. Shelly Astana ji, if you are here. Okay. I'm not able to add you here. स्टार्टेड आपसे कैसे मिल सकते हैं? आप मेरे से मिलने के लिए आप मेरी टीम से आप कनेक्ट हो सकते हो, और टीम से कनेक्ट होने के बाद आप उनसे कनेक्ट करके मेरे से आप पर्सनली मिल सकते हो. इट इज नॉट नेसेसरी कि आप मेरे से फिजिकली मिलो, आप वर्चुअली भी ऑनलाइन मिल सकते हैं. और रिया मुखर्जी जी कह रहे हैं सर मेरा ट्रीटमेंट 1 month हुआ है, मैं बहुत अच्छा हूँ पहले से. वेरी वेरी नाइस, कॉन्ग्रेचुलेशन. एंड अपना फेथ, अपना भरोसा मत तोड़िएगा. आई एम ट्राइंग टू गेट अगेन विथ वेरी इंटरेस्टिंग पीपल. यू वुड इंजॉय व्हेन ही स्पीक्स. जैसे अभी आपको चित्रा शर्मा जी को बड़ा सुन के अच्छा लगा ना, अब आपको इनको सुन के बहुत अच्छा लगेगा. ओके, जिनको मैं ला रहा हूँ, इन्होंने जब ट्रीटमेंट स्टार्ट किया था, सो अगेन पीपल से ओल्ड एज, ओल्ड एज में तो कैंसर ठीक ही नहीं हो सकता. ओल्ड एज में तो बीमारी ठीक ही नहीं हो सकती. कीमो नहीं हो सकती, रेडिएशन नहीं हो सकता, कोई ट्रीटमेंट नहीं हो सकता. और उसके बावजूद अब उनके पास कोई और ऑप्शन बचता नहीं है. सो व्हेन दिस पेशेंट केम टू मी, ही इज फ्रॉम अगेन अ बिग सेलिब्रिटी फ्रॉम अ स्मॉल सिटी, महाराष्ट्र के छोटे से गांव से है. मैंने बताया आपको कि मैं किसी फिल्म स्टार्स, किसी स्पोर्ट्स पर्सनालिटी और किसी पॉलिटिशियन को लेकर नहीं आऊंगा. मैं वो लेकर आऊंगा जो आप में से और हमारे में से है, जो हम आप हमारे और आपकी तरह एक कॉमन मैन है, जो जिंदगी में अपना लाइफ जी रहे हैं, अच्छे से जी रहे हैं. एंड और जब भी कैंसर हो रहा है तो वो डिसीजन लेकर आ रहे हैं जहां पर कैंसर किस तरीके से ठीक होता है, दे आर एबल टू गेट इट. प्लीज एक्सेप्ट माई इन्वाइट, आई एम नॉट एबल टू. आपकी तरफ से डिक्लाइन आ रहा है बार बार. ओके, भारती दीक्षित जी, इफ यू आर हियर प्लीज सेंड मी अ मैसेज, प्लीज सेंड मी एन इनवाइट. आई एम नॉट एबल टू फाइंड यू, आई एम सॉरी. वेरी ओके, आई एम ट्राइंग टू ब्रिंग यू ऑन हियर. आपकी तरफ से कोई वो नहीं आ रहा. ओके सर, आफ्टर कीमो एंड रेडिएशन इम्यूनोथेरेपी वर्क करती है? एब्सोल्युटली वर्क करती है, एब्सोल्युटली. कीमो के बाद भी, रेडिएशन के बाद भी वर्क करती है. जब डॉक्टर्स कह देते हैं कि कुछ नहीं हो सकता, उसके बावजूद भी रिकवरी आती है. कीमो के साथ भी चल सकती है, कीमो के बिना भी चल सकती है, रेडिएशन के साथ भी चल सकती है, रेडिएशन के बिना भी चल सकती है. दैट्स हाउ इट इज. ओके, प्लीज डोंट शेयर योर नंबर्स हियर बिकॉज दिस इज फेसबुक लाइव. अगर आपको करना है तो आप पर्सनल मैसेज कर लीजिएगा. अनिर्बान सेज, सो प्लीज से समथिंग अबाउट यूरिनरी ब्लैडर कैंसर, कैन वी अवॉइड ब्लैडर रिमूवल सर्जरी? वेरी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. सो व्हाट हैपेंस इज, जब भी यूरिनरी ब्लैडर का कैंसर होता है तो यूरिनरी ब्लैडर में डॉक्टर्स के पास जब आप जाते हो, उनको बोला जाता है कि आप ये ब्लैडर रिमूव कर दो. हम एक आर्टिफिशियल नियो ब्लैडर बोलते हैं उसे, नियो ब्लैडर लगाएंगे, इंटेस्टाइन से मांस काट कर उसका एक आर्टिफिशियल ब्लैडर बनाएंगे और वो ब्लैडर बाहर हो जाएगा. और इससे वो कहते हैं कि इससे कैंसर ठीक हो जाता है. आपने जब ब्लैडर को रिमूव किया तो ब्लैडर रिमूव करने के बाद आप उसके सेल तो निकाल नहीं पाए. सो डोंट गो फॉर ब्लैडर रिमूवल सर्जरी एट ऑल, एट ऑल. माई सिंसियर सजेशन टू ईच वन ऑफ यू हु इज सफरिंग फ्रॉम ब्लैडर कैंसर, डोंट गो फॉर सर्जरी, डोंट गो फॉर रिमूवल. यस, TURBT करा सकते हो आप, बट डोंट गो फॉर आर्टिफिशियल ब्लैडर्स, नियो ब्लैडर्स जिसे बोलते हैं, डोंट गो फॉर इट. रीजन इज 90% ऑफ द केसेस देयर हैज बीन अ कंप्लीट रिकरेंस, बीमारी दोबारा लौट कर आती है. सो प्लीज डोंट डू दैट एट ऑल. कीमोथेरेपी के क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं? कीमोथेरेपी के जितने साइड इफेक्ट्स होते हैं, वो ट्रीटमेंट अगर कीमो चल रही है तो उसके हमारा ट्रीटमेंट चलते चलते कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट्स भी दूर होते हैं. सो एब्सोल्युटली यू कैन टेक आवर ट्रीटमेंट इन पैरेलल विद कीमो. कोई साइड इफेक्ट्स नहीं आएंगे, कोई नॉजिया, वॉमिटिंग, वेट लॉस, एनर्जी लेवल्स गोइंग डाउन, हीमोग्लोबिन गोइंग डाउन, TLC लेवल गोइंग डाउन, कुछ नहीं होता. सो दैट इज द बेस्ट पार्ट अबाउट इट. आई एम ट्राइंग टू ऐड दैट अगेन. मैंने आपको फिर से ऐड किया है.
अरुण श्रीवास्तव जी कह रहे हैं मेरे फादर का खाना कंप्लीट बंद हो गया था, अब बाकी खांसी है, आपके ट्रीटमेंट में है। कॉन्ग्रेचुलेशन अरुण श्रीवास्तव जी। ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में कैंसर में क्योर होता है। ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में आपको स्टेंटिंग करानी मस्ट है। ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में स्टेंटिंग मस्ट है करानी, उसके लिए हम लोग ट्रीटमेंट नहीं देते। बट यस, जॉन्डिस कैन बी ट्रीटेड, बट उसमें ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में आपको एक सजेशन जरूर लेना पड़ता है सर्जन से। ओके, आई एम ट्राइंग टू ऐड रश्मि जी हियर। बाकी मुझे जो लाइव है वो आई एम नॉट एबल टू फाइंड इट, बट एनीवेज वी विल ट्राई टू डू दिस क्विकली, एंड इफ नॉट देन वी विल नाउ स्टॉप दिस बिकॉज़ आई थिंक इट्स ऑलरेडी बीन 1 आवर। काजल बगाशिया जी, 74 years mom को रिलैप्स हुआ है कैंसर, स्प्रेड टू लंग्स लिवर एंड बोन्स, विल योर इम्यूनोथेरेपी वर्क? यस एब्सोल्युटली। मेरे यहाँ वो पेशेंट्स आते हैं जो अगर आप समझते हो हिंदू फैमिली के हिसाब से गायदान करा दिया जाता है कि घर ले जाइए सेवा करिए, कुछ नहीं हो सकता। इवन देन दीज पेशेंट्स हैव रिकवर्ड, इवन देन दोज पेशेंट्स हैव बीन यू नो कम आउट ऑफ द डिजीज। सो व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज स्ट्रांग विल पावर, व्हाट एवर इज इंपॉर्टेंट इज डिटर्मिनेशन टू फाइट एंड करेक्ट ट्रीटमेंट। करेक्ट ट्रीटमेंट आपको डिसाइड करना है। आई वुड नेवर पुश माई सेल्फ, वो आपको डिसाइड करना है कि व्हाट हैज टू बी डन। सो व्हिच एवर इज द करेक्ट ट्रीटमेंट, जहां पर आपको फेथ है वो ट्रीटमेंट जरूर कराइए। सर, सेम मेडिसिन कलकत्ता ऑफिस में भी मिल सकती है क्या? एब्सोल्युटली मिल सकती है। हमारे सारे सेंटर्स में, 14 सेंटर्स में से आप किसी भी सेंटर से ले सकते हैं, बट ओनली 14 सेंटर्स वी हैव। और इन सब के एड्रेसेस हमारी वेबसाइट से आप रिकन्फर्म कर लीजिएगा। डोंट गो एनी विद एनीबडी जहां पर वो कहें कि अरे यहाँ का ट्रीटमेंट है और हम भी वही देते हैं। सो बी क्लियर विद दैट। ओके, आई एम स्लोली एडिंग अप। अगर होता है तो चंद्रा मेहता जी, कीमोथेरेपी बंद कर दिया है मैंने, वेरी गुड डिसीजन मेड। अगेन चंद्रा शर्मा जी वॉज अ लाइव एग्जाम्पल कि कीमोथेरेपी उन्होंने नहीं कराई, एंड यू नीड टू हैव दैट विल पावर। आपको विल पावर की जरूरत है कि मुझे कीमो नहीं करानी। अगर आपको पेशेंट को तड़पाना है, अगर आपको उनके सारे साइड इफेक्ट्स कराने, और अगर आपके मन में डर बैठा हुआ है कि नहीं कीमो कराना ही पड़ेगा, तो बिल्कुल कराइए। बट अगर लग रहा है कि नहीं आप नहीं करा सकते, सो बी स्ट्रॉन्ग इन टेकिंग योर डिसीजन। और जो आप करो ना, फिर उसके बाद छोड़ दो, ऊपर वाले पे छोड़ दो। डोंट हैव दिस थिंग कि मैं कराऊं नहीं कराऊं, डिलेमा में मत आओ। उसमें बताइए मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, कैसे करना है, किस तरीके से करना है। डोंट गेट इन टू एनी डिलेमास। एक बार जो डिसीजन ले लो, उस डिसीजन पे आप स्टिक करो। बिकॉज रीजन इज, होता क्या है कि हम भगवान भी कहता होगा आपको कि भाई आपने डिसीजन ले लिया, डिसीजन लेने के बाद आप उसपे स्टिक ऑन को हो, आप उसपे मजबूत तो बनो, आप उसमें यू नो यू हैव दैट स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन ऑल्सो। सो दैट इज इंपॉर्टेंट। सो दोज हु आर सेइंग कि पेशेंट को लाइव ले आइए, मैं उनके लिए एक बार, आई वॉन्ट टू गेट संजय दीक्षित जी हियर। उनका ट्रीटमेंट अभी चल रहा है हमारे यहाँ से, एंड 16 सेंटीमीटर की गांठ थी जो अब 4 सेंटीमीटर की रह गई है विद इन 4 मंथ्स। सो दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग केस। संजय दीक्षित जी, कैन यू सेंड मी एन इनवाइट प्लीज? आप प्लीज एक बार या तो रिक्वेस्ट भेजोगे क्या, सो दैट आई कैन ऐड यू हियर। रश्मि मुंगे जी, इट्स ओके विद इंटरनेट इशू, यू कांट ज्वाइन। साइनेबल सारकोमा का इलाज? यस है, इलाज हर बीमारी का होता है। वो यहाँ से इलाज, पहले आपको माइंडसेट चेंज करना जरूरी है। किसी भी इलाज कराने से पहले यू हैव टू चेंज योर माइंडसेट। सो व्हाट एवर इज इंपॉर्टेंट इज, कैंसर अगर आपको ठीक करना है ना, मैं एक छोटा सा मूल मंत्र बता रहा हूँ। अगर आपको ये मूल मंत्र समझ में आ गया, तो आप कभी भी कैंसर, क्या लाइफ में कोई भी बीमारी आ जाए, आप कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप रिकवर ना हो। बीट मेटास्टैटिक न्यूरोएंडोक्राइन ट्यूमर, बीट एस्ट्रोसाइटोमा, बीट ग्लायोब्लास्टोमा, बड़े बड़े कैंसर के नाम लिख दीजिए, बट अगेन दीज आर द मूल मंत्रास फॉर कमिंग आउट ऑफ कैंसर एनी टाइम। सो द मंत्रा इज मेड्स आर एक्स, मेड्स आर एक्स। कैन यू सी दिस? मेड्स आर एक्स, MEDS RX। ओके, सो मेड्स आर एक्स मीन्स एम इज माइंडसेट, या फिर इस माइंडसेट को आप ये भी कह सकते हो मेडिटेशन। ओके, यू हैव टू बी वेरी स्ट्रांग विद योर माइंडसेट, वेरी स्ट्रांग विद योर माइंडसेट। अगर ठीक होना है, मैं कराऊं नहीं कराऊं, इनडिसाइसिवनेस, गूगल बाबा क्या कह रहा है, मेरा कीमो का डॉक्टर क्या कह रहा है, इन सब तरीके से मत करिए।
वंस यू हैव मेड योर माइंड क्लियर, मैं यही करूंगी, परफेक्ट एग्जाम्पल यू हैव सीन इट, एंड द होल यू नो आई हैव बीन फाइटिंग विद ऑल द फार्मा कंपनीज, ऑल द बिग हॉस्पिटल्स, नहीं ये भी एक इलाज है जो कैंसर ठीक करता है, ये भी एक इलाज है. और आज डॉक्टर्स चाहे ओपनली बुराई करें, अरे ये कोई इलाज है क्या, अरे ये कोई इलाज है क्या, आई डू नॉट केयर. व्हाट आई केयर फॉर इज आई वुड स्टैंड विद माय पेशेंट्स कम व्हाट मे. सो हैव दैट स्ट्रांग माइंडसेट, और ये माइंडसेट अच्छा करने के लिए मेडिटेशन इज द की. सो नेवर स्किप अ डे विदाउट अ मेडिटेशन. मेडिटेशन इज एक कोई भी ऐप लीजिए, उस ऐप को आप असाइन करिए. एक सिंपल ऐप है इनसाइट टाइमर, INSIGHT, इनसाइट टाइमर. गो देयर एंड डू 5 मिनट्स ऑफ मेडिटेशन, जस्ट 5 मिनट्स. मैं आपसे कोई 15 15 मिनट, 20 20 मिनट के ऐसे आंख बंद करके बैठ जाओ, डोंट डू दैट. 5 मिनट्स ऑफ मेडिटेशन, दैट्स इट, दैट इज द की. एम माइंडसेट मेडिटेशन. ई व्हाट इज ई? ई स्टैंड्स फॉर एक्सरसाइज. नाउ एक्सरसाइज डज नॉट मीन कि सर 74 साल की लेडी है वो कैसे एक्सरसाइज करेंगे, सर 82 इयर्स के वो बाबूजी हैं वो कैसे एक्सरसाइज करेंगे. एक्सरसाइज वुड मीन एन एक्टिव लाइफस्टाइल. एक्टिव लाइफस्टाइल मींस यू शुड वॉक, यू शुड नॉट बी बेड रिडन. एक लेजी लाइफस्टाइल के साथ आप कैंसर कभी ठीक नहीं कर सकते. यू नीड टू बी ऑन टू योर टोज एंड स्टैंड देयर कि भैया मुझे वॉक करना है, मुझे पार्क में जाना है, मुझे ऑब्वियसली कोविड का रिस्क वगैरह वो सारा सोचते हुए भले ही आप घर के अंदर वॉक कर लो. हैव एन एक्टिव लाइफस्टाइल. सो ई स्टैंड्स फॉर एक्सरसाइज. ओके, जस्ट 20 मिनट्स. मैं आपको 5 मिनट का मेडिटेशन, 20 मिनट्स की एक्सरसाइज. 20 मिनट्स भी नहीं कर सकते, 10 मिनट कर लीजिए. जस्ट डू दैट. एक्सरसाइज ऑल्सो मीन्स योगा. एक्सरसाइज ऑल्सो मीन्स कपाल भाति. एक्सरसाइज ऑल्सो मीन्स अनुलोम विलोम. एक्सरसाइज ऑल्सो मीन्स एनी फॉर्म ऑफ योगा, बट As prescribed by your doctor, ask me or ask any of my teammate, ये योगा कर सकते हैं क्या? ऐसा ना हो बोन कैंसर है और साइनोवियल सार्कोमा है या ब्रेन ट्यूमर है और आप यू नो आप सूर्य नमस्कार कर रहे हैं. नो नो, रिस्क बढ़ जाता है फ्रैक्चर का. सो डोंट डू दैट. ई स्टैंड्स फॉर एक्सरसाइज, बट एक्सरसाइज दैट सूट्स यू, दैट सूट्स योर डायग्नोसिस. ओके, दैट सूट्स योर डायग्नोसिस वुड मीन सॉरी Even if you are doing it, आप चाहे कपाल भाति भी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, 20 मिनट कर लीजिए. 5 5 5 5 मिनट का जो समझ में आ रहा है आप कर लीजिए. D stands for, what does D stands for? Tell me, anybody, if you can write, please. Okay, D stands for your, आपका जो mindset है, mindset के बाद आपका जो emotional capability है. D stands for your emotional capability. D stands for your, I'm waiting. Okay, one second. No, I'm not able to get that. Yes, perfect. Kajal ji said, diet. Why diet? डॉक्टर्स बोल रहे हैं 6 महीने की लाइफ है, बट कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट्स की वजह से मेरी मॉम की हालत बहुत खराब है. आपको चंद्रा जी इसका असर आंसर मिल गया होगा यहाँ पर. व्हाई डाइट? सो डाइट व्हाई? बिकॉज डाइट इज एवरीथिंग. व्हाटएवर यू ईट इज योर डाइट. व्हाटएवर यू ईट इज यू इनसाइड. सो लोग रियलाइज नहीं करते, बट बॉडी इज लाइक अ टेम्पल. और जब इस टेम्पल में लोगों का टेररिस्ट इन्फ्लेशन होता है, टेररिस्ट इन्फिल्ट्रेशन होता है, दैट्स व्हेन यू रियलाइज कि आपने उसका कभी ध्यान रखा ही नहीं. एंड हेल्दी डाइट इज एवरीथिंग. आप अगर जो भी कर रहे हैं, यू हैव टू मेक श्योर दैट नेवर ईट योर डाइट इन अ हरी, नेवर ईट योर डाइट इन अ वरी, एंड नेवर ईट डाइट विद स्ट्रेस. लोग ऐसे खाना खाते हैं, ऐसे फोन हाथ में और ऐसे खाना. अच्छा और बताओ, ऑफिस में, घर पर, एवरीबडी. सो ऑल द वाइव्स हैव टू टेल योर हस्बैंड्स. हर बीवी को अपने हस्बैंड को बोलना चाहिए, खाने के टाइम पे आपका फोन बंद होगा और आप खाना एंजॉय करके खाओगे. खाने के टाइम पे आपका फोन बंद होगा एंड आप एंजॉय करते हुए खाओगे. प्लीज अंडरस्टैंड. सो दोज हु हैव बीन क्योर्ड, जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है, जिनका ट्रीटमेंट हो चुका है, जिनका ट्रीटमेंट
कहीं पे भी चल रहा हो, वॉट एवर, कहीं पे भी, इवन अगर आप कीमो भी करा रहे हो, प्लीज इंजॉय योर डाइट. सो एम इज माइंडसेट एंड मेडिटेशन, ई इज एक्सरसाइज और योगा, डी इज डाइट, एस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर किसी को बीमारी होती है, अगर किसी को कैंसर होता है, सो इसकी वजह से होता है, स्लीप. एंड यू वुड से स्लीप, सर स्लीप इज दैट इंपॉर्टेंट? स्लीप इज द बिगेस्ट कॉज फॉर द डिजीज प्रिवेलिंग इन द सोसाइटी. अगर पूरे विश्व भर में अगर लोगों को कैंसर हो रहा है, वो इसीलिए हो रहा है क्योंकि लोग अपने स्लीप पे ध्यान नहीं रखते. वॉट एवर इज इंपॉर्टेंट इज अ कंफर्टेबल स्लीप. एंड अगर आज आप देखेंगे तो आज यूएस में वेस्टर्न कल्चर में पीपल आर गिविंग मोर टाइम एंड मोर एफर्ट टू स्लीप, ताकि वो स्लीप पर ज्यादा ध्यान दे सके, बट वो स्लीप पर ध्यान नहीं देते, जिसकी वजह से बीमारी और बढ़ती है. सो स्लीप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो व्हेन यू आर हैविंग स्लीप, प्लीज मेक श्योर दैट जब आप सोने जाते हो तो स्लीप होने पर जो मैनिटॉल हार्मोन होता है, वो मैनिटॉल हार्मोन उसी समय ही सिक्रीट होता है. सो मेक श्योर दैट व्हेनेवर यू आर स्लीपिंग, पूरा अंधेरा हो, कोई डिस्टर्बेंस ना हो, फोन से दूर रहिएगा. अगर कोई बीमारी हमें सबसे ज्यादा घेर रही है, वो इसलिए घेर रही है क्योंकि हमें टेक्नोलॉजी ने घेर रखा है. तो जितना हम टेक्नोलॉजी के पास रहेंगे, हम उतना बीमारी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे. हम जितना टेक्नोलॉजी से दूर रहेंगे, हम उतना बीमारी से दूर रहेंगे. डोंट फॉरगेट, बहुत सिंपल बेसिक बता रहा हूं मैं आपको. एंड यू वुड से बेसिक, व्हाई? बिकॉज वी आर बैक टू बेसिक्स. हम लोग रियलाइज नहीं करते, छोटी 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 चीजें हैं, हम रियलाइज नहीं करते. नेवर फॉरगेट टू स्विच ऑफ योर इंटरनेट बिफोर स्लीप. Never forget to switch off your phone during sleep. Never forget to remove your phone out of your bedroom. Phone bahar, kamre mein. So we have a very strict principle at our house. Hamare yahan kisi bhi, matlab kisi bhi kamre mein phone le jana allowed nahi. So when you are entering your bedroom, the phone has to be out. Clear rule. It is a clear rule that Wi-Fi has to be turned off during sleep. So agar aap ye choti choti basics agar aap follow karoge, you would always have a comfortable sleep, it will give you a lot of energy, and you will always be away from the disease. Meds is this, are perfect example what Chitra ji shared, what others shared, jispe aap log pooch rahe the na ki ye sab to attendance hai, patient nahi hai. R is relationships. Our relationship is the strongest way to connect and to be your own self. So man is a social animal. Hum log sab social prani hai. जो लोग आइसोलेशन में रहते हैं, आइसोलेशन में आप अपना कॉर्टिसोल लेवल बढ़ाते हो, आप अपनी बीमारी बढ़ाते हो, और वहां कहीं ना कहीं बीमारी बढ़ती है. मैन इज अ सोशल एनिमल. सो जितना हो सके रिलेशनशिप्स पे कंसंट्रेट करिए, बिकॉज इट इज योर रिलेशनशिप दैट मैटर्स. इट इज योर रिलेशनशिप, योर सपोर्ट सिस्टम, जो आपको बीमारी से बाहर निकालता है. अगर कोई पेशेंट ठीक होता है, वो इसलिए ठीक होता है क्योंकि उसका सपोर्ट सिस्टम उसके साथ खड़ा रहता है, कम वॉट मे. और जब आप डिसीजन लेते हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि आपने अच्छे से डिसीजन ले लिया कि नहीं आपको कीमो नहीं करानी, बट आपके जो पेशेंट थे उन्हें तो कुछ पता नहीं होता क्योंकि वो तो बीमारी से जूझ रहे हैं. बट रिलेशनशिप्स मतलब आपके जो रिश्तेदार होते हैं, वो रिश्तेदार केवल आपके तभी जागते हैं जब बीमारी होती है, या फिर आपके खुशी में आ जाएंगे, या फिर आपको मुफ्त की सलाह देने आ जाएंगे. हर कोई, इट्स अ स्टैंडर्ड प्रैक्टिस. आई एम सॉरी टू से, आई माइट हर्ट यू, but I'll be very blunt with each one of you, because मेरा aim, मेरा intention आपको ठीक करना है. मेरा aim, मेरा intention आपको aware करना है कि भाई बीमारी से दूर रहिए, cancer हो गया तो बाहर निकलिए, ठीक होइए. So please take the right decisions, respect those relationships who care for you genuinely. If you have taken up a decision, अगर आपने decision ले लिया, नहीं मुझे cancer healer से treatment करना है, नहीं मुझे immunotherapy करना है, या मुझे chemo नहीं करनी, make that relationship understand कि मैं जो कर रहा हूँ या ये मैं जो कर रही हूँ, ये उनके लिए बेस्ट है. और लेट मी ट्राई दैट, लेट मी डू दैट. और देखा ये गया है कि जितने लोग ट्राई करके स्टार्ट करते हैं, दे हैव नेवर बीन डिसअपॉइंटेड. ओके, सो आर इज दिस रिलेशनशिप्स. एक्स, एक्स इज द एक्स फैक्टर. व्हेन आई एम सेइंग एक्स फैक्टर वुड मीन योर ट्रीटमेंट, व्हिच आई से कैंसर हीलर, व्हिच आई से कैंसर हीलर ट्रीटमेंट. बिकॉज आपके लिए क्या है मुझे नहीं पता, आपके लिए कुछ भी हो सकता है, बट एच इज दैट एच फैक्टर जो कैंसर को ठीक करता है. एच इज दैट एच फैक्टर जो आप चूज करते हो, जो आपके लिए अमृत है. इट कैन बी एनीथिंग, इट कैन बी एनीथिंग. सो व्हाटएवर यू चूज, चूज योर एच फैक्टर करेक्टली.
choose your H factor correctly, because that is your H factor that would help you come out of the disease. ओके सो अगर आप ये बेसिक मंत्र मेड्स आरएक्स याद रखोगे, आप कभी भी बीमारी के पास नहीं रहोगे. दूसरा, आप कभी भी ये नहीं फील करोगे कि मैं कैंसर से ठीक नहीं हुआ. आई क्विकली ट्राई टू ऐड, अगर वो आए हैं लाइव, अदरवाइज वी एंड अप हियर. सो आई एम सॉरी आई एम नॉट एबल टू फाइंड देम, सो वी एंड अप हियर टुडे. आई होप आई हैव बीन एबल टू सर्व यू. आई होप कि मैं आपको मदद कर पाया एंड मैं आपको हेल्प कर पाया. So this is Harishchandra ji pooch rahe, what about willpower? Well, willpower, I always say willpower, strong determination to fight and correct treatment makes you win over cancer. So willpower is everything, but willpower, agar aapko achhi sleep chahiye, willpower se aati hai. Agar aapko achhi diet chahiye, willpower se aati hai. Agar aapko yoga karna hai daily, to ye willpower se aata hai. Agar ye meditate karna hai daily, ye willpower se aata hai. Agar ye R hai relationships, ye aapki willpower se aati hai ki bhai kaun achha hai mujhe iske saath rehna hai, kaun bura hai mujhe uske saath rehna hai. You are the five people that you room out with, okay? And X is your X factor, which is that right treatment that makes you fight back with the disease. Thank you so much, and I hope I've been able to help you. ये जाते जाते बस मैं केवल यही कहना चाहूँगा. Please be very strong. Don't leave hope. Hope is everything. अगर हमें ज़िंदगी में किसी भी चीज़ से inspiration लेनी है, अगर हमें किसी भी चीज़ से ठीक होना है, So, एक उम्मीद है जो हमेशा हमें बात के रखती है. तो उम्मीद मत छोड़िए, उम्मीद किसी भी चीज की. अगर कैंसर से ठीक होना है, चाहे जिंदगी में कुछ भी करना है, नेवर लीव योर होप, बिकॉज इफ यू हैव लॉस्ट योर होप, यू हैव लॉस्ट द बैटल. कुछ नहीं हो सकता. सो प्लीज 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 डोंट लीव होप. दोज हु आर टेकिंग द ट्रीटमेंट, मेरा सिंसियर सलाह है आप लोगों से कि प्लीज डोंट फील डिलेमा में. बताइए मैं क्या करूं, क्या नहीं करूं, किस तरीके से होगा, क्या आगे होगा. Once you have taken the step now, just be in it. Just be in it. जो कर लिया वो कर लिया, जो decision ले लिया वो ले लिया, पीछे नहीं हटना. And चाहे उसके लिए पूरी दुनिया से लड़ना पड़े, मैं आपके साथ खड़ा हूँ. चाहे आपको पूरी दुनिया से लड़ना पड़े, मैं आपके साथ खड़ा हूँ, और मैं हमेशा ही खड़ा रहूंगा आपके साथ. So rest assured for that. और मेरी टीम भी. So in case if you're not able to reach to me, आप हमारे टीम मेंबर से कनेक्ट कर रहे हो, तो मेरे पर्सनल असिस्टेंट का नंबर आप शेयर उनसे मांग लीजिएगा. उपासना इज माय पर्सनल असिस्टेंट, सो उनसे अब नंबर लेकर आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हो. फॉर एंटायर फेब्रुअरी आई वुड नॉट बी एबल टू कनेक्ट, बट फ्रॉम मार्च ऑनवर्ड्स यस आई वुड बी एबल टू. ओके एंड अगर फेथ है, अगर होप है, और अगर ट्रस्ट है, सो ऐसा कोई बीमारी नहीं है जिसे आप ठीक नहीं हो सकते. सो प्लीज स्टे स्ट्रॉन्ग ऑन दिस वर्ल्ड कैंसर डे. विद फोल्डेड हैंड्स आई वॉन्ट टू रिक्वेस्ट ईच वन ऑफ यू, अपना ध्यान रखिए, अपना ध्यान रखिए. अपने आपको अकेला मत समझिए, अकेले आप अपने आप को ये मत समझिए कि कैंसर हो गया तो मरना निश्चित है. प्लीज स्टैंड स्ट्रॉन्ग विथ योर फादर, मदर, सन, डॉटर, हस्बैंड, वाइफ, एंड ऑलवेज फील कि जब आप कर रहे हो ना, बी दैट बोल्ड इनफ टू अंडरस्टैंड, मैं अकेला नहीं कुछ कर सकता. आई नो आई एम फाइटिंग दिस बैटल विथ ऑल द बिग हॉस्पिटल्स, आई नो आई एम फाइटिंग दिस बैटल विथ ईच वन ऑफ देम, जिनको कन्वेंशनल ट्रीटमेंट ही बताया गया है और कन्वेंशनल ट्रीटमेंट ही बोला जाता है कि ये कैंसर है. उसके लिए कई सारे वो लगाए जाते हैं कि नहीं, अरे ये ट्रीटमेंट नहीं होता, ये नहीं. देयर हैव बीन लाइव द ओनली थिंग इज प्लीज प्लीज व्हाट ब्रिंग्स यू, इट टेक्स करेज टू स्टैंड. आई नो महात्मा गांधी अकेले थे जो खड़े हुए थे, बाद में दुनिया जुड़ी. आई नो नेल्सन मंडेला अकेले थे, बाद में दुनिया जुड़ी. आई एम नॉट मंडेला, आई एम नॉट गांधी, बट व्हाट आई एम इज अ प्लेन सिंपल पर्सन, डॉक्टर तरंग, हु इज जस्ट फाइटिंग दिस बैटल, हु इज मेकिंग श्योर दैट People don't die of cancer. तो मेरा एक मिशन है कि इस दुनिया से कैंसर, जैसे पोलियो इराडिकेट हुआ, वैसे कैंसर को इराडिकेट करना है. I know it is a mighty mission. ये अकेला नहीं हो सकता. मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, मुझे आप लोगों का आपका साथ चाहिए. तो प्लीज इफ यू आर बीन एबल टू फाइंड दिस सेशन रियली रियली इंपॉर्टेंट, इफ यू आर एबल टू फाइंड दिस सेशन रियली हेल्पफुल, प्लीज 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 शेयर दिस. Please share this with each one of you, each one of your family groups. अपने Facebook post पे जाके share करिए, लोगों तक पहुंचाइए जितना हो सके, so that जो patient cancer से जूझ रहा है और जो feel कर रहा है कि नहीं cancer में ठीक नहीं हो सकता, at least उनके मन में वो डर खत्म हो जाए, उनके मन में वो जो भय है वो खत्म हो जाए. Please उनका साथ दीजिए, because आपकी एक share, आपकी एक help किसी की जान बचा सकती है. और जब आप किसी की जान बचाते हो, तो आप उस पेशेंट को अकेला नहीं बचाते, आप उसके पूरे परिवार को बचाते हो.
So please, my sincere request from each one of you, please like, share and subscribe, and please share this Facebook Live to as much as possible. Don't subscribe, but at least share it. Okay. So thank you so much. Thank you so much with from my side, and we at Cancer Healer Center, my entire team is grateful to each one of you who believe in us. We are grateful to each one of our patients who stand tall with us. So me and my entire team of doctors wish you on this World Cancer Day a great life ahead. And me and my entire team of Cancer Healer Center tell you that be it cancer or be it anything else, we would always stand with you. Come what may, come what may. Thank you so much. Take care. Apna khyal rakhiye. And very soon we'll connect back again. और जिन लोगों के साथ मैं आज कनेक्ट नहीं कर पाया उनके साथ मैं जरूर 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 दोबारा कनेक्ट करूंगा. थैंक यू सो मच. एंड मीनवाइल के लिए आई विल ट्राई टू डू सम कोर्स ऑन फेसबुक लाइव सो दैट एट लीस्ट आई एम एबल टू अंडरस्टैंड कि लोगों को कैसे इसमें एक्सेप्ट करना है. सो आई विल श्योरली डू दैट एज वेल. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. प्लीज अपना ख्याल रखिए एंड स्टे सेफ. प्लीज टेक ऑल द प्रिकॉशंस ऑफ कोविड. एंड कोविड अभी खत्म नहीं हुआ है. प्लीज मेक श्योर दैट यू टेक ऑल द प्रिकॉशंस ऑफ कोविड for your cancer patient as well and for yourself as well. Please stay strong. Thank you. Thank you.